आज सबको पहले तो पूरी कौम को और मुबारक को पाकिस्तान ने आज तकरीबन 2017 के बाद ऑस्ट्रेलिया को शिकस्त दी है और मैं इसका क्रेडिट दूँगा पूरी टीम को जो खेली है, जो साथ है, जो बैकएंड पे है, जो सपोर्ट स्टाफ है, जो यहाँ बैठा है। हमेशा की तरह एक टीम वर्क है और मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह ताला ये टीम आपको आने वाले दिनों में और अच्छी खबरियाँ भी देगी और ये जो 7 साल 9 साल से हम टीमों से नहीं जीत रहे थे, इंशाल्लाह ताला आपको जीत के भी दिखाएंगे इंशाल्लाह। जो मीडिया के हवाले से जो आ रहा है चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से जी आपको कन्वे भी कर दिया गया है इस हवाले से कि इंडिया विल नॉट ट्रैवल, तो ये शिकायत कॉन्फ्रेंस के दौरान ही कन्वे कर दिया गया था कि पूरे सिनेरियो के ऊपर आप बताएं तो पीसीबी क्या कहेगा? देखिए, 2 महीने से इंडियन मीडिया पे खबरें आ रही हैं कि इंडियन टीम नहीं आ रही। मैंने कल रात भी जब ये किसी आई थिंक जगह पे चली थी खबर तो उससे डिस्कस किया था, अपनी टीम से भी डिस्कस किया था। हमारा बड़ा क्लियर स्टांस है कि अगर कोई ऐसी चीज़ होगी और इन राइटिंग वो हमें देंगे, एक तो हमें काबिल कबूल भी वही होगा कि हमें वो इन राइटिंग दें अगर किसी को कोई इतराज़ है। दूसरे नंबर पर हमारे से आज के दिन तक इस वक्त तक कोई हाइब्रिड मॉडल पे ना बात हुई है, ना हम उसके ऊपर बात करने के लिए तैयार हैं। जहाँ तक रही बात कि इंडियन मीडिया क्या रिपोर्ट कर रहा है, अगर इंडियन मीडिया रिपोर्ट कर रहा है तो उसके साथ कोई तो लेटर होगा जो आईसीसी हमें देगा या इंडियन बोर्ड ने अपने कहीं पे लिखा होगा। तो अभी तक तो मेरे तक या पीसीबी तक ऐसा कोई लेटर नहीं पहुँचा। हम आज भी चाहते हैं कि क्रिकेट सियासत से साफ़ हो। कोई भी खेल दुनिया में तो उसमें इस तरह की पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए और आपके सामने कि जो हम चैंपियंस ट्रॉफी के लिए तैयारियां कर रहे हैं वो हम इसी तरह इंशाल्लाह जारी रखेंगे और इंशाल्लाह ताला एक कामयाब इवेंट होगा। तो चैंपियंस ट्रॉफी की तैयारियों के हवाले से बताइए कि चैंपियंस ट्रॉफी का शेड्यूल वही काबिल कबूल होगा। अगर ऐसा कुछ होता है तो फिर क्या पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड कोई हाइब्रिड मॉडल का सोचेगा या फिर क्या? देखिए, मैं अगर कोई ऐसी चीज़ आती है तो मैं ये अपनी गवर्नमेंट के पास जाना पड़ेगा और अपनी गवर्नमेंट के पास जाके जो भी वो डिसीजन करेगी वो मुझे अमल दरामद करना पड़ेगा। पाकिस्तान पिछले चंद सालों में बहुत अच्छे जेस्चर दिखाता रहा है और हम ये उम्मीद करते हैं कि हर दफ़ा हमसे अच्छे जेस्चर की तवक्को ना करें। सर, चैंपियंस ट्रॉफी के शेड्यूल के हवाले से बताइए कि इनके 3 महीने से कम का वक्त तकरीबन रह गया, तो शेड्यूल कब तक अनाउंस होगा और चैंपियंस ट्रॉफी के वेन्यूज़ भी क्या शेड्यूल के साथ ही अनाउंस किए जाएंगे? देखिए, ये आईसीसी ने करने और 100 दिन पहले आईसीसी पाबंद है करने के लिए। अगर वो डिले करता है तो आपको इल्म में होगा कि उससे कॉन्ट्रैक्ट्स के पैसों में भी कमी आती है, सारा कुछ होता है। ये आईसीसी ने देखना है। हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आईसीसी जल्दी, उन्हें उम्मीद है कि ये शेड्यूल अनाउंस करेगा। साहब कितने परसेंट इम्कान है कि पाकिस्तान में होगी और इंडिया भी खेलने के लिए आएगा? जो मौजूदा सिनेरियो में आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं? मैं तो अपनी तैयारियां और पूरी टीम हमारी पूरी तैयारियां कर रही है इंशाल्लाह। सर, भारत की टीम ये भी विजिट कर रहे हैं, आपका क्या ख्याल है कि ये टाइम पर ये सारे जितने भी प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं इनको हो जाए? ये हम टाइम से पहले इंशाल्लाह ताला, एक है कि दिसंबर के महीने में हमारा ग्रेस पिक्चर मुकम्मल करने का प्लान था, वो हम उससे पहले कर लेंगे। उसके बाद 10-15 दिन का फिनिशिंग का सामने वो कर लेंगे। बात की इंडिया की वजह से बिल्कुल इंडिया की टीम नहीं आती आगे वर्ल्ड कप भी इंडिया के अंदर, तो क्या आप पाकिस्तान क्रिकेट टीम को वहाँ भेजेंगे? ये गवर्नमेंट डिसाइड करेगी, लेकिन गवर्नमेंट के ऊपर मैं सारा कुछ करूँगा, ये पीसीबी डिसाइड नहीं करेगा। वो फ्रंट फुट पे इस हवाले से चल रहा है, इस तरह की खबरें ला रहे हैं, क्या समझते हैं कि उनकी स्ट्रेटेजी का हिस्सा है कि ये आपको थोड़ा सा बैकफुट पे लाना है? देखिए, फिर वो मुझे भी चेक कर लिया। मैं आज भी कहूँगा कि मैं बड़ा प्रोग्रेसिव हूँ और मैं चाहता हूँ कि ये सियासत से साफ हो कि क्रिकेट हो, इसमें किसी किस्म की पॉलिटिक्स ना हो और चाहे कोई भी मुल्क हो, अगर आपका किसी से कोई इख्तिलाफ है अलग बात है, लेकिन खेल के अंदर सियासत दिया था इसी तरह
लेकिन बाद में फिर हमें एशिया कप के लिए हाइब्रिड मॉडल के तहत जाना पड़ा था। आप जाहिर है बड़ा सख्त स्टांस ले रहे हैं और हुकूमती या वज़ीर दाखिला भी है, इस बार आपको कोई ऐसा फैसला करना चाहिए कि अगर वो नहीं आते तो हमें भी माजी में मैं तो अभी कह ही नहीं रहा हूँ कि मैं सख्त हूँ या कुछ हूँ, वो तो जब वो आएगी आगे फैसले होंगे तो आपको खुद ही नजर आ जाएगा। अच्छा सर, आईसीसी का इस तमाम सूरत हाल में इंडिया जिस तरीके से ब्लैकमेलिंग कर रहा है इस टाइम पीसीबी को, आईसीसी इस टाइम किस पोजीशन पे खड़ा है? क्या वो पीसीबी के साथ है? क्या वो चाहेगा कि इंडिया यहाँ पर आके खेले? देखिए इस टाइम जो मुझे पता है तकरीबन हर मुल्क की ख्वाहिश है कि यहाँ पे चैम्पियंस ट्रॉफी हो। मेरा मुख्तलिफ बोर्ड से वैसे राब्ता भी रहता है और हर बंदा बड़ा लुकिंग फॉरवर्ड कि हम जाएँ पाकिस्तान में मैच खेलें और टूर्नामेंट हो। तो और हर मुल्क की ख्वाहिश भी होती है कि इस तरह के बड़े टूर्नामेंट हों। तो मेरा नहीं ख्याल कि किसी को भी इस तरह की पॉलिटिक्स में आना चाहिए या आएंगे, और मुझे बड़ी उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला सब बड़े सब्र के साथ ठंडे होकर टूर्नामेंट जहाँ पे पूरा वहीं पे करेगा। सर दूसरा ये भी बातें कुछ खबरें सामने आ रही थी कि भारत पाकिस्तान अगर आएगा खेलने के लिए तो वो स्टे अपने मुल्क में करेगा, यहाँ पे खेलने के लिए आएगा। तो हमारा बतौर होस्ट क्या स्टांस है कि वो उधर ही रहेगा या हम उन्हें ये सहूलत देंगे? हम हर टीम को सहूलत देंगे, जितनी मुमकिन होगी देंगे। हमारी ये भी ख्वाहिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा बाहर से लोग भी आएँ और यहाँ पे टूर्नामेंट देखें। और जहाँ तक रही बात कि किसी टीम को फैसिलिटी देने वाली बात है तो हम हर टीम को देंगे इंशाल्लाह ताला। सर पाकिस्तान 2023 के वर्ल्ड कप में भी गया, उससे पहले भी भारत जाता रहा अपनी पूरी स्ट्रेंथ के साथ। सिक्योरिटी थ्रेट्स भी आए, जो कुछ मर्जी हुआ पाकिस्तान ने पहल की मुस्बत इमेज दिखाने के लिए। इंडिया को हमने एक ऑफर भी दिया है इंडियन क्रिकेट बोर्ड को कि आप अपनी टीम फ्लाई इन फ्लाई आउट कर सकते हैं, आप लोग मैच खेल के वापस भी जा सकते हैं। ये भी ऑफर दी। और दूसरी चीज़ कि अगर इंडिया नहीं आता सर तो आपने कहा कि बाकी टीमें आ रही हैं, तो इंडिया के बगैर क्या चैंपियंस ट्रॉफी हो सकती है? ये स्टांस आप ले सकते हैं आईसीसी के सामने? देखिए पहले वो इन राइटिंग अगर कोई ऐसी सूरत, मुझे तो अभी तक ऐसी कोई सूरत इन राइटिंग नहीं है। बातें बहुत सारी हो रही हैं, कल से हो रही हैं, उससे पहले भी मेरे ख्याल में पिछले 2 महीने में हर हफ्ते इस तरह की बात होती है। तो मेरा सिर्फ इतना मौक़िफ़ है इसमें कि सबसे पहले अगर कोई ऐसी सिचुएशन है तो इन राइटिंग दें। अगर कोई इन राइटिंग आएगी तो मैं इमीडिएटली आप लोगों के साथ भी शेयर करूंगा और मैं गवर्नमेंट के साथ भी शेयर करूंगा, और उसके बाद जो फैसला करना होगा करेंगे। सर व्हाइट बॉल टीमों के हवाले से क्या प्लानिंग है? कोच क्या करना हमने, और बहुत सी ये भी सुनने में आ रहा है कि पीसी पे भी तब्दीलियाँ होने जा रही हैं। देखें तब्दीलियाँ तो टीम का हिस्सा है, तो उसका तो कोई इशू नहीं है। और कोच के ऊपर अभी टीम कंसल्ट कर रही है, आपस में लगी हुई है, बट मेरे ख्याल है कुछ दिनों में फैसला करेंगे। अभी इमीडिएटली नहीं करेंगे, कुछ दिन लेंगे। अभी कोई लोकल कोच होगा या फॉरेन कोच होगा? जो वो डिसाइड करेंगे। इस टाइम सारी ऑप्शन पे काम कर रहे हैं।